الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور ہم سب کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے تنہا رازق ہے ہمارے نفع و نقصان کے جملہ معاملات پر اختیار رکھنے والا اکیلا اور تنہا ہے اور ہم سب کی ہر طرح کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق معبود ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہم اور آپ کو ہر وہ اچھی بات سکھلائی بتلائی جو ہمیں اللہ سے قریب کرے جنت تک لے جائے جنت سے نزدیک کرے اور ہر اس بری بات غلط بات پر تنبیہ کی آگاہ فرمایا اس سے جس کے نتیجے میں ہم اور آپ اللہ سے دور ہو جائیں اللہ کی جہنم کے نزدیک چلے جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ کے غصے کا شکار ہو جائیں۔ حاضرین گرامی، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت کا ایک ٹکڑا میں نے پڑھ کر سنایا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ،
जो आदमी अपनी खुशी से मजीद इबादत करे, मजीद रोज़ा रखे, नफिल पढ़े या नफिल काम करे, फहुवा खैरुल्लह, ये उसके अपने हक में बेहतर है। आयत के इस टुकड़े में अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको जिस अहम बात की तरफ मुतवज्जह किया है वो ये है कि इस्लामी शरीयत में जो इबादात हैं, इबादतों में कुछ इबादतें फ़र्ज हैं, पंच वक्ता नमाजें फ़र्ज हैं, महीने में रमज़ान का एक महीने का रोज़ा फ़र्ज है, माल के एतबार से अगर आप देखें तो ज़कात फ़र्ज है, और हज बदनी और माली दोनों इबादतों को इकट्ठा करके ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज है। इस्लामी शरीयत ने फ़राइज़ रखे हैं हम और आप पर, वालिदैन की खिदमत या उनकी इताअत फ़र्ज है। हमारी और आपकी ज़िंदगी में कुछ गिने चुने फ़राइज़ अल्लाह ताला ने रखे हैं, लेकिन इन फ़राइज़ से आगे बढ़कर हर इबादत में उसी की कबील की सुन्नतें और नवाफिल भी अल्लाह ताला ने शरीयत इस्लामिया में रखी हैं। फ़र्ज़ नमाजों के साथ आप जानते हैं सुन्नतें हैं, नमाजों से पहले की सुन्नतें, नमाजों के बाद की सुन्नतें, रोज़ों के अंदर माह रमज़ान के रोज़ों के अलावा दीगर रोज़े भी मसनून रोज़े, मुस्तहब रोज़े इस्लामी शरीयत में अल्लाह ने रखे हैं। फ़र्ज़ ज़कात के अलावा भी अल्लाह तबारक व ताला ने सदक़ात व खैरात की शक्ल में माली इबादतें नफिल दर्जे की, सुन्नत के दर्जे की अल्लाह ताला ने शरीयत इस्लामिया में रखी। हज और उम्रे के मामले में भी फ़र्ज की अदायगी के बाद अगर साहिब इस्तेआत हो और अपनी जिम्मेदारियों से आज़ाद हो, ऐसे आदमी को कसरत से हज या उम्रा करने की तरफ भी तरगीब दिलाई गई है। आपके हमारे वालिदैन के कुछ हुकूक हैं जो फ़र्ज के दर्जे में हैं, लेकिन फ़र्ज से आगे बढ़कर हम और आप अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक के दर्जे में, मुस्तहब दर्जे में भी उतर कर खिदमत करें, उनका ख्याल रखें। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको इसका हुक्म दिया है। हम और आप अगर देखते जाएं तो जो फ़राइज़ हैं, फ़राइज़ के साथ मुस्तहब काम, सुन्नतें या नवाफिल अल्लाह ताला ने शरीयत इस्लामिया में रखे हैं, और इस आयते करीमा में अल्लाह ताला ने इसी बात की तरफ तवज्जो दिलाई है कि फ़राइज़ की पाबंदी करना तो एक मुसलमान की जिम्मेदारी है। आप मुसलमान हैं, आपसे कोई फ़र्ज छूटना नहीं चाहिए। नमाजों में फ़राइज़, रोज़ों में फ़राइज़, हज, ज़कात या दुनिया के दीगर मामलात में आप पर जो जो फ़राइज़ हैं सब की पाबंदी होनी ही चाहिए, इसलिए कि मुसलमान होने का मतलब ही इन फ़राइज़ का पाबंद होना चाहिए हम और आपको। लेकिन एक अच्छा मुसलमान बनने के लिए, जन्नत में ऊंचे से ऊंचे दर्जे तक पहुंचने के लिए, और खुद अपने फ़राइज़ की हिफाजत के लिए और अपने फ़राइज़ की कमी को पूरा करने के लिए, एक मुसलमान को फ़राइज़ के साथ सुन्नतों का भी पाबंद होना चाहिए, नवाफिल का भी एहतमाम करना चाहिए। आज आप हजरात के सामने मुझे इसी हवाले से कुछ बातें रखनी हैं कि हमारी जिंदगी में आम तौर पर यह बात देखी जाती है कि बहुत सारे लोग वो हैं जो नमाजों के पाबंद नहीं हैं, तो बहुत सारे वो भी हैं जो नमाजों के पाबंद हैं लेकिन उनकी पाबंदी सिर्फ फ़राइज़ की हद तक है। वो इमाम की तकबीर के साथ हाजिर होते हैं और इमाम के सलाम फेरने के साथ रुख्सत हो जाते हैं। वो रोज़ा रमज़ान की पहली तारीख से शुरू करते हैं, रमज़ान की आखिरी तारीख पर रोज़ा रख लेते हैं, तो फिर अगले रमज़ान के पहले दिन तक उनकी ज़िंदगी में कभी रोज़े का मौका नहीं आ पाता है। वो अल्लाह के फजलो करम से मालो दौलत रखते हैं, साल में एक मरतबा ज़कात दे देने के बाद उनका दिल तंग हो जाता है, उनका हाथ खींच जाता है अल्लाह की राह में देते रहने, खर्च करने के सिलसिले में उनकी जिंदगी में तौफीक नजर नहीं आती। वो अपने वालिदैन की खिदमत और हक अदा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आलिम से, मुफ्ती से पूछ पूछ कर करते हैं कि मेरे वालिद के फराइज मुझ पर क्या हैं, मेरी वालिदा के फराइज क्या कुछ हैं, ताकि उनको अदा करके फिर मैं आजाद हो जाऊं, मुझे मेरे वालिदैन की परवाह नहीं, न मेरी मां की न मेरे बाप की परवाह। वो अपनी औलाद के सिलसिले में पूछते हैं कि एक बाप की हैसियत से मेरा फर्ज क्या बनता है।
وہ فرض اگر ادا ہو گیا تو اس کے بعد جو ذمہ داری بنتی ہے کہ آدمی اپنے بچوں کی دنیا بہتر کرنے اور دنیا سے زیادہ ان کی آخرت سنوارنے کے لیے جو محنت کرنی ہے، جو کوشش کرنی ہے، جو فکر کرنی ہے، فرض سے آگے بڑھ کر مستحب درجے میں کرنے کے لیے تیار نہیں۔ بھائیو، ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ جو سنتوں سے فرار ہے، یہ جو نوافل سے بھاگنے کا مزاج ہے، یا اللہ معاف فرمائے ہم اور آپ کو ان نوافل کو نظر انداز کرنے کا جو طریقہ ہے، یا ان کی اہمیت کو نہ سمجھنے والا مزاج ہے، ایک بہت بڑا مرض ہے، بہت بڑی کمزوری ہے، جس کو ہم اور آپ کو وقت رہتے سدھارنا چاہیے، سنبھالنا چاہیے۔ اللہ نے اس زندہ دنیا میں ہم اور آپ کو پیدا ہی کیا اس کی بندگی کے لیے۔ فرائض سے آگے بڑھ کر بندگی کرنا یہ ہمارے اللہ کا بندہ ہونے کا ثبوت ہے۔ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے اگر واقعی معنوں میں بندے ہیں اور اللہ کی بندیاں ہیں واقعی معنوں میں، تو پھر ہم اور آپ کو کرنا کیا ہے؟ ہم کوشش یہ کریں کہ اللہ نے جتنی طاقت دی ہے، جتنی استطاعت دی ہے، جتنا موقع دیا ہے، جتنی ہماری زندگی میں امکان جتنا نظر آتا ہے، اتنا ہر قسم کی عبادت میں فرائض کے بعد سنتوں کا بھی اہتمام کریں، کثرت سے نفلی کام بھی کیا کریں، کہ ان نوافل سے بڑے فائدے اس دنیا اور آخرت میں مجھ کو اور آپ کو ملتے ہیں، اس دنیا کے اندر بھی اس کے ثمرات نظر آتے ہیں، اور آخرت میں بھی اس کا فائدہ ہم اور آپ کو ملنے والا ہے۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت ہم اور آپ تک پہنچائی ہے، اس شریعت میں آپ اس مسئلے کو ہمیشہ یاد رکھیں، عبادت کے کاموں میں فرض کے درجے کے جو اعمال ہیں وہ کم ہیں، مستحب درجے کے، سنت کے درجے میں، نوافل کے درجے میں جو کام ہیں، عبادتیں ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں۔ اس حیثیت سے ہر عمر آپ اگر دیکھنا چاہیں، صرف فرائض کی پابندی کر کے ہم فرض تو اپنا ٹال لے جاتے ہیں، ہم فرض تو ادا کر لے جاتے ہیں، لیکن عبادتوں کے ایک بہت بڑے ذخیرے سے ہم اور آپ اپنے آپ کو محروم کر لیتے ہیں۔ حالانکہ ہم اور آپ کا سفر آخرت کا سفر ہے، زیادہ سفر کے طور پر ہمیں نیکیاں خوب کمانی چاہیے، ہر نیکی کو غنیمت جاننا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک کہا، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اقاك بوجه طلق۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، تم کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو، کسی بھی نیک عمل کو تم چھوٹا نہ سمجھو، چاہے وہ کام یہ ہو کہ جب اپنے بھائی سے ملتے ہو تو مسکرا کر مل لو۔ آپ کو تو ملنا ہی ہے، آمنا سامنا تو ہوگا ہی، ملتے وقت اگر مسکرا کر مل لیتے ہو یہ بھی بڑی نیکی ہے، اور اس نیکی کو بھی تم معمولی نہ سمجھو۔ سبحان اللہ، جو اسلام ہم اور آپ کو اس قدر زیادہ نیکیوں کو اہمیت دینے کا سبق سکھاتا ہے، اس اسلام کے اندر سنتوں کے سلسلے میں، نوافل کے سلسلے میں جو فضیلتیں آئی ہیں، جو اہمیت ان کی آئی ہے، ان کو نظر انداز کرنا ایک اچھے مسلمان کا طریقہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک اچھا مسلمان، ایک مومن بندہ کیسے اس میں کوتاہی کر سکتا ہے؟ ہماری اور آپ کی زندگی اس حیثیت سے بڑی اصلاح کا تقاضا کرتی ہے کہ ہماری زندگیوں میں سنن و نوافل کے سلسلے میں بڑی غفلت نظر آتی ہے۔ اب وہ نوافل نمازوں کی شکل میں ہو، وہ نوافل ذکر و اذکار کی شکل میں ہو، وہ نوافل مختلف مناسبتوں سے پہلے اور بعد میں کی جانے والی دعاؤں کی شکل میں ہو، یا وہ نوافل روزے کی شکل میں ہو، صدقہ و خیرات کی شکل میں ہو، حج و عمرہ کی شکل میں ہو، اپنے مسلمان بھائیوں کے حقوق میں مستحب درجے کے حقوق ہوں، اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کے مستحب درجے کے حقوق ہوں، ہماری اور آپ کی تجارت میں مستحب درجے کے احکام ہوں، زندگی کے ہر مسئلے میں جو سنتیں ہیں، جو مستحبات ہیں، جو نوافل ہیں، ان میں ہم اور آپ کو اپنی اصلاح کرنے کی بڑی شدید ضرورت ہے۔ ہم نے سنتوں کو ضائع کیا تو ہماری سنتوں میں کوتاہی نے ہمیں فرائض میں کوتاہی کرنے والا بنا دیا۔ ہم اپنی سنتوں کو سنبھال لیں گے، اللہ کے فضل و کرم سے یہ سنتیں ہمارے فرائض کی حفاظت کر لے جائیں گے۔ ہم اگر سنتوں کو کی حفاظت کرنے والے ہو گئے، یہ سنتیں فرائض میں ہونے والا نقص، کمی جو رہ جائے، اس کی بھرپائی کرنے والی بن جائیں گی، جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا۔ حاضرین گرامی،
इन सुन्नतों के और नवाफिल के फायदे हम और आपको क्या क्या मिल सकते हैं, मैं बतौर तज़किरा के, बस बतौर मिसाल के दो तीन हदीसों की रोशनी में आपके सामने रखना चाहता हूं। सिर्फ एक हदीस आपके सामने रखूं, सही बुखारी की रिवायत में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, एक हदीस है लेकिन इस एक हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने फराइज की पाबंदी के साथ सुन्नतों की जो पाबंदी करता है, वो नमाजों का मामला हो, वो रोजों का मामला हो, सारे के सारे आमाल के अंदर फराइज के साथ जब सुन्नतों की पाबंदी आदमी करने लगता है तो कितने फायदे एक बंदे को मिलते हैं। सिर्फ एक हदीस में अल्लाह के नबी ने कितने फायदे गिनाए, आप जरा गौर से सुने। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, हदीस हदीस कुदसी है, अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, मन आदा ली वलियन फकद आदंतुहु बिल हर्ब, जो मेरे करीबी बंदे, मेरे दोस्त, मेरे करीबी बंदे से दुश्मनी करेगा मैं उसके खिलाफ जंग का ऐलान करता हूं। जो मेरे करीबी बंदे, मेरे वली, मेरे नेक बंदे से दुश्मनी करेगा मैं उसके खिलाफ जंग का ऐलान करता हूं। फकत आदंतुहु बिल हर्ब, मैं उसके खिलाफ जंग का ऐलान करता हूं। ये अल्लाह ताला ने बयान फरमाया। आपको मालूम होना चाहिए कि इस हदीस के अगले टुकड़े में ये वली कौन है, ये अल्लाह तबारक व ताला ने खुद बयान फरमाया है। वली से मुराद कौन है? हमारे समाज में लोगों ने एक बात ये समझ ली है, जैसे नबूवत अल्लाह तबारक व ताला ने नबी अलैहिस्सलाम पर खत्म कर दी, लोग ये समझते हैं कि अल्लाह के वली होने का सिलसिला भी किसी खानदान का हिस्सा है, किसी सिलसिले के पर बयत करने वालों ही में वली होता है। याद रखें कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने वली क्या की अलामत या वली की सिफात बयान की, अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान लाए और अल्लाह तबारक व ताला का तकवा इख्तियार करे, जो जिस कदर ज्यादा ईमान हो वाला होगा वो उसी कदर ज्यादा अल्लाह ताला का वली होगा। हर मुसलमान, हर मोमिन अल्लाह ताला का वली है। हां, उनके दरमियान अल्लाह ताला ने दरजात रखे कि बंदा जितना अमल करके अल्लाह से करीब होगा वो अल्लाह का उतना ही करीबी बंदा बनता जाएगा। इस एतबार से अगर हम और आप देखें तो पता ये चलता है कि इस हदीस में सबसे पहला वादा अल्लाह ताला की तरफ से ये है कि जो अल्लाह का वली बनता है, और कौन अल्लाह का वली बनता है, हदीस के अगले टुकड़े में अल्लाह तबारक व ताला ने बयान फरमाया, कहा वो जो फराइज के साथ सुन्नतों का भी एहतमाम करता है। जो बंदा फराइज के साथ सुन्नतों का भी एहतमाम करता है वो अल्लाह ताला का नजदीकी करीबी बंदा बनता जाता है, और जब कोई अल्लाह का करीबी बन जाता है, वो अल्लाह का दोस्त, अल्लाह का करीबी बन जाता है, उससे दुश्मनी करने पर कोई आमदा हो तो अल्लाह ताला फिर उसका दुश्मन हो जाता है। एक सच्चे मोमिन के खिलाफ अगर कोई अय्यारी, मक्कारी, चालबाजी, मंसूबाबंदी, उसके खिलाफ साजिशें करने में लग जाए, अल्लाह तबारक व ताला फिर उसके खिलाफ होता है, जो आदमी एक सच्चे मोमिन का दुश्मन बन जाए। भाइयों, आज हमारे और आपके कितने मसाइल हैं, हम अपने दुश्मनों की फहरिस्त गिनाते थकते नहीं हैं कि वो हमारे खिलाफ फुला मंसूबा कर रहा है, फुला मंसूबा कर रहा है, फुला मंसूबाबंदी में मशगूल है, वो हमारे खिलाफ फुला कानून बना रहा है, फुला कर रहा है। हम और आपको इस सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए कई काम करने हैं, और उन कई कामों में से एक अहम काम यह है कि हम अपने आप को अल्लाह के वो बंदे बनाएं, अल्लाह के ऐसे औलिया, ऐसे नेक बंदे बनाएं कि अल्लाह तबारक व तआला फिर हमारे और आपके दुश्मनों के लिए काफी हो जाए। मुसलमान के दुश्मन के लिए अल्लाह ताला काफी हो जाए, उसके लिए जरूरी है कि मुसलमान के लिए अल्लाह काफी हो जाए, और मुसलमान अल्लाह ताला की मोहब्बत में फराइज से आगे बढ़कर मुस्तहबात, सुनन और नवाफिल की पाबंदी के साथ जिंदगी गुजारने वाला हो जाए। ईमानी जिंदगी, इस्लाम वाली जिंदगी, फराइज और सुन्नतों से आबाद जिंदगी, मुस्तहबात से आरास्ता जिंदगी एक मुसलमान की जब हो जाए फिर वो अल्लाह का करीबी बंदा बनता है, और जब वो अल्लाह का करीबी बंदा बनता है अल्लाह ताला उसके दुश्मनों को अपना दुश्मन करार देता है। मन आदा ली वलिया फकद आदंतुहु बिल हर्ब। आगे अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, कहा कि बंदा फराइज अदा करके मुझसे जिस कदर करीब होता है, नवाफिल या सुन्नतों को अदा करके उतना करीब नहीं होता। अल्लाह ने फरमाया, वमा तकर्रब इलैया अब्दी बिशै अहब्बु इलैया मिम्मा अफ्तरज़्तुहु अलैह,
वो फराइज जो अदा करता है तो मुझे जिस कदर पसंद आता है, वो कोई और अमल करे तो मुझे उस कदर ज्यादा महबूब और चहीता नहीं लगता। यानी फराइज को अदा करके अल्लाह का सबसे करीबी बंदा बनता है, वो फराइज को अदा कर रहे तो अल्लाह ताला का सबसे महबूब बनता है, और फिर उसके बाद उसका आगे का सफर यूं शुरू होता है। अल्लाह ने फरमाया वला यज़ालुल अब्दु यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल, बंदा बराबर नवाफिल अदा करके, यानी फर्ज से जायद। अरबी जबान में जब नफिल का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, तत्वों का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, तो फराइज से जायद जितनी नमाजें हैं सारी नमाजें उसमें दाखिल होते हैं। फराइज से आगे बढ़कर जितने अमाल हैं, रोजे हों, जो भी हर नेक अमल जो मुस्तहब दर्जे का हो, वो नफिल के माने में अरबी जबान में दाखिल होता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने फरमाया कि वला यज़ालुल अब्दु यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल। हमारे और आपकी नफिल इबादतें ये सिर्फ नफिल इबादतें नहीं, हर नफिल इबादत अल्लाह ताला के नजदीक बढ़ने वाला एक कदम है। हम जितने नवाफिल पढ़ते हैं अल्लाह के उतने करीब जाते हैं, हम जिस कदर ज्यादा सुन्नतों का एहतमाम करते हैं अल्लाह से उतनी ही नजदीकी हमारी बढ़ती जाती है, हम जिस कदर ज्यादा सुन्नतों की पाबंदी करते हैं हम में और अल्लाह ताला के दरमियान गोया मसाफत वो कम होती जाती है, हम अल्लाह के करीब से करीब तर होते जाते हैं। सुभान अल्लाह, दुनिया के हुक्मरानों, दुनिया के सियासतदानों, दुनिया के ओहदेदारों से कुर्बत बढ़ाने के लिए, नजदीकी अपनाने के लिए लोग क्या क्या कुर्बान नहीं करते, अपना माल भी खर्च करते हैं, अपना जाहो मनसब भी लगाते हैं, हत्ता कि ये कि चापलूसी पे उतर आते हैं, अपने जमीर को मार लेते हैं। इस्लामी शरीयत हम और आपको बताती है दुनिया के इन वक्ती और गैर यकीनी बल्कि अक्सर व बेशतर धोखा देने वाले ऐसे सहारों के पीछे इतना गंवाने वालों, इससे तो ज्यादा अच्छा यह है ना कि तुम और मैं नवाफिल की पाबंदी कुछ इस तरह करें कि हर नफिल मुझको और आपको अल्लाह का करीबी बंदा बना दे, हम अल्लाह के करीब होते जाते हैं। जिस कदर नवाफिल मेरी और आपकी जिंदगी में आए उसी कदर हम अल्लाह से नजदीकी बढ़ाते जाते हैं। अल्लाह ताला की कुर्बत, अल्लाह की नजदीकी क्या है भाइयों? वो दिल का सुकून है, वो हमारी और आपकी जिंदगी का इत्मीनान है, वो हमारी और आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सहारा है, वो मेरी और आपकी सबसे बड़ी कुव्वत है, और मेरे और आपकी ईमान की हिफाजत का सबसे बड़ा जरिया है, मेरी और आपकी आंखों की ठंडक है, वो दिन का इत्मीनान और रात का चैन सुकून है। अल्लाह तबारक व तआला की नजदीकी की एक लज्जत है, एक मजा है। आप ये बात नोट करके देखें, जब पूरी आजिजी के साथ सर सजदे में हम और आप रखते हैं, सजदे में रखकर जब अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बंदा सबसे ज्यादा सजदे की हालत में अल्लाह से करीब होता है। कभी दुनिया की गफलतों से पीछा छुड़ाकर उसी तवज्जो के साथ सजदा करके देखिए, पता चलता है कि अल्लाह ताला की नजदीकी में कितना मजा है, कितनी लज्जत है, कैसा सुकून है, कैसा इत्मीनान है। और दुनिया व आखिरत के सारे हम गम को मिटाने के लिए, सारी परेशानियों का एहसास खत्म करने के लिए, बीमार हो, कर्जदार हो, लाचार हो, मजबूर हो, मजलूम हो, दुनिया का सताया हुआ हो या किसी भी हैसियत से परेशान हो, वो अल्लाह के करीब जब हो जाता है, अल्लाह की कुर्बत उसके सारे मसाइल का हल बन जाती है। सुभान अल्लाह, इस कुर्बत को हासिल करने के लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाते, अल्लाह ने फरमाया कि वला यज़ालुल अब्दु यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल, बंदा जितने नवाफिल, जितने मुस्तहब्बात, जितनी सुन्नतें, जितने नफिल काम करता जाता है अल्लाह का करीबी बनता जाता है। यह आपके इख्तियार में अल्लाह ताला ने दिया है कि आप और मैं अल्लाह से जितना करीब होना चाहते हैं उतने नवाफिल पढ़ें, उतनी सुन्नतों का एहतमाम करें, नफिल इबादतों की तरफ उतनी तवज्जो दें। अल्लाह ने फर्ज नहीं कहा, अल्लाह ताला बेनियाज है, अल्लाह ने नहीं कहा तुम मेरे करीब रहो, अल्लाह की जरूरत नहीं। ये मेरी और आपकी जरूरत है कि हम अल्लाह से करीब हों, और अल्लाह ने यह बात किसी के इख्तियार में नहीं रखी, बंदों के इख्तियार में ऐसे नहीं दी कि तुम्हें अल्लाह से करीब होना है तो तुम्हें मुझसे करीब होना होगा। जैसे सूफिया के पास है, लोगों ने क्या किया, अल्लाह और बंदे के दरमियान बंदों को घुसा दिया, कहा अल्लाह के नजदीक जाना है उस वली का दामन थामना पड़ेगा, उनके पीछे भागना पड़ेगा। अल्लाह बतलाता है कोई नहीं है यहां, तुम अगर अल्लाह तक पहुंचना चाहते हो, अल्लाह के करीब जाना चाहते हो,
تم اپنے نفس کا محاسبہ کرو، نوافل کا اہتمام کرو، تمہارے نوافل اللہ سے قریب کرتے جائیں گے، پھر درمیان میں کسی اور انسان کے یا دنیاوی سہاروں میں سے کسی واسطے وسیلے کی ضرورت نہیں رہ جائے گی، تمہاری قربت اللہ تعالیٰ سے اسی قدر ہے جس قدر زیادہ سنن و نوافل تمہاری زندگی میں نظر آتے ہیں۔ وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، بندہ برابر اللہ تبارک و تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے، اللہ نے فرمایا مجھ سے قریب ہوتا جاتا ہے جس قدر نوافل وہ پڑھتا ہے ادا کرتا ہے، اور آگے کہا حَتَّى أُحِبَّهُ، یہ قربت کا سلسلہ چلتے چلتے اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرنے لگتا ہے۔ حَتَّى أُحِبَّهُ، اللہ نے فرمایا کہ میں پھر اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ سبحان اللہ، بھائیو اس دنیا کے اندر اس سے بڑی سعادت، اس سے بڑی کامیابی، اس سے اونچا مقام، اس سے اونچا رتبہ اور درجہ نہیں ہے کہ آسمان والا ہم زمین والے بندوں سے محبت کرنے لگ جائے۔ ہمیں دنیا نہیں چاہے گی، دنیا میں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہوگی، دنیا کی نظر میں ہماری کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی، آسمان والا چاہے گا کیا مقام ہم اور آپ کو ملے گا۔ پتہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کو سمجھاتے ہوئے کہا، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب رجل اشعث اغبر مدفوع بالابواب، کتنے ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں، اشعث اغبر، ان کا ظاہر بہت خوشنما نہیں ہوتا، وہ بہت زیادہ سجیلے سورے ہوئے نظر نہیں آتے، ان کی شکل و صورت دیکھ کر آدمی کوئی بہت زیادہ اہم آدمی ان کو نہیں سمجھتا، حتیٰ کہ اگر کسی کی سفارش لے کر کسی کے پاس جائے تو لوگ اس کی سفارش کا بھی اعتبار نہ کریں، اس لیے کہ کوئی وزن ان کی نظر میں نہیں۔ لیکن اللہ کے پاس اس بندے کا ایسا مقام ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی معاملے پہ قسم کھا لے کہ ایسا ہی ہونا چاہیے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کی لاج رکھ کر وہی فیصلہ کرتا ہے جو وہ قسم کھاتا ہے۔ یہ مقام ملے گا اس بندے کو، دنیا نہیں جانے گی، دنیا کی نظر میں وہی عام سے انسان، وہی مزدور پیشہ انسان، وہی خاندان قبیلے میں معمولی انسان، کوئی حیثیت نہیں، کوئی مقام نہیں۔ لیکن اللہ کا وہ محبوب اگر ہو جائے، یہ سنتیں، یہ نوافل اللہ کا چہیتا بنا دیں، اللہ تعالیٰ کا محبوب بنا دیں، تو اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے۔ نبوت کے بعد، اس دنیا کے اندر انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ ختم کرنے کے بعد سب سے اونچا کوئی درجہ رکھا ہے تو یہی درجہ کہ آسمان والا ہم سے محبت کرنے لگ جائے۔ بھائیو آج ہماری اور آپ کی زندگی میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کے دعوے دار ہیں لیکن ہمارا یہ دعویٰ بڑا کمزور ہے۔ سچ یہ ہے کہ ابھی ہمیں اللہ کی محبت کی لذت، اللہ تعالیٰ کی محبت اور نزدیکی کا احساس بہت کم ہے، ہمیں ابھی اللہ سے محبت کرنے کا سلیقہ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ حدیث ہم اور آپ کو بتاتی ہے کمال صرف یہ نہیں کہ ہم اللہ سے محبت کریں، حقیقی کمال تو یہ ہے کہ آسمان والا ہم سے محبت کرنے لگ جائے، اور یہ ملے گی، اللہ کی یہ محبت ملے گی۔ کب ملے گی، کہاں سے ملے گی؟ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ بندہ نوافل ادا کرتے کرتے اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ اور پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا أَحْبَبْتُ، پھر جب میں اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں، كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب میرا محبوب ہو جاتا ہے، یہی فرائض کے ساتھ سنتوں کی پابندی اس مقام پہ لے جاتی ہے جہاں اللہ نے فرمایا، پھر میں اس کی سماعت ہوتا ہوں، اس کے سننے کی طاقت بنتا ہوں، اس کی سماعت ہوتا ہوں، اور اس کی وہ سماعت بنتا ہوں جس سے سنتا ہے، اس کی بصارت بنتا ہوں، اس کی آنکھوں کی وہ روشنی بنتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور آگے فرمایا اس کا ہاتھ ہوتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پیر ہوتا ہوں جس سے وہ چل کر جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، حدیث کے اس ٹکڑے کو اگر ہم اور آپ سمجھیں، بڑی اللہ تعالیٰ نے ضمانت ہم اور آپ کو دی۔ سب سے پہلے تو یہ بات آپ کو سمجھا دوں، حدیث کے اس ٹکڑے کا کچھ لوگوں نے غلط معنی سمجھا ہوا ہے، صوفیہ کے پاس، یہ سلسلے والے، یہ بیعتوں والے جتنے، ان سب کے پاس اس حدیث کے ٹکڑے کا ایک غلط مفہوم ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بندہ اللہ کا محبوب بنتا ہے تو پھر خدا اور بندہ ایک ہو جاتے ہیں،
खुदा और बंदा एक हो जाते हैं। देखो अल्लाह ताला कह रहा है मैं उसकी समात हूं, मैं उसकी बसारत हूं, मैं उसका हाथ हूं, उसका पैर हूं। याद रखना मेरे भाइयों, अहले सुन्नत वल जमात का ये अकीदा, सहाबा का ये अकीदा है, बंदो सहाबा कराम का, नबी अलैहिस्सलाम का ये अकीदा है कि खुदा और बंदा जुदा थे, जुदा है, हमेशा अलग ही रहेंगे। अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, दुनिया के अंदर अल्लाह ताला नहीं है। अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, वहां रहते हुए हम सबको जानता है, हम सबको अपने पर अपनी कुदरत रखता है, वह हम सबके मामलात से बाखबर है। लेकिन बंदा बंदा है, यह हिंदुओं का तस्वूर था, ऋषि और मुनियों के पास तस्वूर था, हिंदू फलसफे में यह बात थी, दुनिया के दीगर मजाहिब में यह बात थी कि बंदे को इबादत इसलिए करनी चाहिए कि इबादत करते करते आत्मा परमात्मा में, रूह रूह आजम में या इंसान खुदा में जाकर मिल जाए, इसी को मुक्ति, इसी को नजात कहते थे। यह हिंदुवाना अकीदा था जो लोगों ने अपना लिया। अहले सुन्नत के पास ये मुत्तफका मसला है कि अल्लाह तबारक व तआला बाइनुन अन खल्की, अल्लाह तबारक व तआला मखलूकात से जुदा है। अल्लाह मखलूकात में नहीं, हर जगह अल्लाह नहीं, हर चीज में अल्लाह ताला नहीं। इसीलिए कितनी ही इबादत कर ले, बंदा बंदा ही रहता है, न वो खुदा के अंदर जम होता है, न अल्लाह ताला और बंदा एक होते। ये अकीदा अहले सुन्नत वल जमात का है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया अर रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है। ये गलत अकीदा है, ये आप समझ लें। अब अगर ये माना तय है कि अल्लाह ताला और बंदा जुदा है, तो फिर इस हदीस के टुकड़े का माना क्या है, हदीस के इन जुमलों का मतलब क्या है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अल्फाज की वजाहत करते हुए अहले इल्म ने लिखा कि अल्लाह ने यह नहीं कहा कि मैं उसकी आंख बन जाता हूं, अल्लाह ने यह नहीं कहा मैं उसका कान बन जाता हूं, अल्लाह ताला ने कहा मैं उसकी समात होता हूं, मैं उसकी बसारत होता हूं, मैं उसका हाथ होता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसका पैर होता हूं जिससे वो चलता है। अहले इल्म ने कहा कि हदीस के अल्फाज में यह दिक्कत है, यह बारीकी है। इस हदीस का मतलब, इस टुकड़े का मतलब यह है कि फिर वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी हिफाजत में आ जाता है कि फिर उसकी निगाहें वही देखती हैं जो अल्लाह ताला को पसंद है, फिर वो बंदा वही बात सुनता है जो अल्लाह ताला को पसंद है, अपने हाथ से उसी चीज को पकड़ता है, वही चीज अपने हाथ में लेता है जो चीज अल्लाह ताला को राजी करने वाली है, अपने पैर से उसी तरफ कदम चल के जाता है, कदम उठा के जाता है जिस तरफ चल कर जाना अल्लाह तबारक व ताला को पसंद है। अलैल ने लिखा कि फिर वह बंदा अल्लाह ताला की ऐसी हिफाजत में आ जाता है। ये दुनिया के फितने, ये नफ्स के फितने, ये शैतान की अय्यारी मक्कारी, उसकी तलबीस, उसका धोखा, उसकी तरफ से दुनिया को मुजयन करके दिखाना, सारे फितने धरे के धरे रह जाते हैं, मोमिन बंदा अल्लाह ताला की हिफाजत में फिर आ जाता है। सुभान अल्लाह, ये कैसा मुकाम है, यहां हर पल हमें अपने नफ्स से लड़ना पड़ता है, जहां एक बार जीतते हैं 10 बार हम हारते हैं, यहां हर पल शैतान से हमें चौकन्ना रहना पड़ता है, एक बार चौकन्ना हो जाते हैं 10 बार उसके धोखे में मुब्तला हो जाते हैं। यहां दुनिया के अंदर हम दुनिया की रंगीनी, यहां के मजे, यहां की सारी चीजों से हम बकदरे जरूरत ताल्लुक रखते हुए पीछा छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन यह हमारे गले पड़ती जाती है। हदीस रसूल बतलाती है फराइज के बाद सुन्नतों की पाबंदी करके अगर अल्लाह ताला के करीबी बंदे बन गए, उस मुकाम पे पहुंचेंगे जहां अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत फरमाएगा, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएगा, फिर हमारे हाथ को उसी तरफ उठने की तौफीक मिलेगी, वही चीज छूने की तौफीक मिलेगी जिसे अल्लाह तबारक व तआला पसंद करता हो, कदम हमारे सिर्फ उसी रास्ते पर चलेंगे जिस रास्ते पर चलना अल्लाह तबारक व तआला पसंद करेगा, फिर हमारे कान सिर्फ वो आवाज सुनेंगे जिस बात को, जिस आवाज को सुनना बंदे के लिए अल्लाह ताला पसंद फरमाएगा, और फिर हमारी आंख वही चीज देखेगी, हमारी नजरों की हिफाजत हो जाएगी, फिर इंसान वही देखेगा जिसके देखने अल्लाह अल्लाह को पसंद हो। सुभान अल्लाह, इस दुनिया के अंदर जो इम्तिहान हम दे रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला की ये तौफीक हमको नसीब हो जाए, बड़े कामयाब इंसान हम हो जाएंगे, ये इम्तिहान बहुत आसान हो जाएगा, कामयाबी मेरे और आपके दरवाजे के सामने नजर आएगी। फिर आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मजीद फजीलतें बयान फरमाई, उनकी तफसील किए बिना सिर्फ मुख्तसर जिक्र करके मैं अपनी बात को समेट लेता हूं। अल्लाह के नबी ने आगे फरमाया कि जब बंदा इस मुकाम तक पहुंच जाता है तो फिर उस मुकाम पे होता है कि वला इन सअलनी लउतीन्ना, वो जो मांगेगा मैं उसे देता हूं,
वो जो दुआ करेगा उसकी कबूल करता हूं, वो जो पूछेगा मैं उसका जवाब देता हूं। वला इन सअलनी लऊतीयन्ना, अगर वो मुझसे पूछेगा मांगेगा मैं जरूर उसे वो चीज दूंगा। क्या मांगेंगे? हर वो चीज, जाहिर बात है नेक बंदा कोई गलत चीज तो नहीं मांगेगा, नेक बंदा कोई नाजायज चीज तो नहीं मांगेगा, लेकिन जायज चीजें जो दुनिया वाले मांगते हैं लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से उनको नसीब नहीं होती, दुनिया वाले तलब करते हैं लेकिन उनको हासिल नहीं होती, ऐसा बंदा फिर अगर मांगता है तो अल्लाह ताला उसे देता है। मुख्तसर अल्फाज में अल्लाह ताला उस बंदे की दुआएं कबूल करता है। और आगे कहा वला इन इस्तआदनी लऊईदन, अगर बंदा और ज्यादा मेरे पास करीब आकर मुझसे अगर किसी भी चीज से पनाह मांगता है, किसी भी चीज से पनाह मांगता है, पनाह क्या, इंसान नुकसान से पनाह मांगता है, दुनिया में किसी भी किस्म का नुकसान हो शैतान से पनाह मांगता है, अपने नफ्स के मकर से पनाह मांगता है, दुनिया और दुनिया के फितनों से पनाह मांगता है, वो जो मांगे जिससे भी हर नुकसान पहुंचाने वाली चीज से वो पनाह मांगता है। अल्लाह ने फरमाया लऊईदन्ना, पूरी ताकीद के साथ कहा जरूर मैं उसे अपनी पनाह में ले लूंगा, मैं जरूर उसे अपनी पनाह में ले लूंगा। सुभान अल्लाह। हाजीन गिरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस एक हदीस ने हम और आपके सामने सुनन नवाफिल के कितने फायदे गिना दिए। इनमें से हर फायदा इस कदर कीमती है कि उस एक फायदे के लिए भी आदमी सुन्नतों का पाबंद हो जाए, नवाफिल का एहतमाम करने वाला हो जाए। यहां तो अल्लाह ताला ने पै दर पै इनाम पर इनाम, इनाम पर इनाम, इनाम पर इनाम, हर इनाम गैर मामूली, लेकिन इनाम पर इनाम का अल्लाह ने वादा किया है। हमें करना क्या है? बस वही कि नवाफिल का हम एहतमाम करें, सुन्नतों की तरफ तवज्जो दें। क्या ये मुश्किल है कि फर्ज नमाज के लिए आने वाले फर्ज से पहले की सुन्नतों के लिए पांच मिनट ज्यादा वक्त निकाल लें? क्या ये हमारे लिए नामुमकिन है कि नमाज के बाद 10 से 15 मिनट का मजीद वक्त मस्जिद के अंदर गुजार लें, इबादत कर लें या घर जाकर सुन्नतों का एहतमाम कर लें? क्या ये हमारे लिए मुश्किल है कि रमजान के अलावा दीगर दिनों के अंदर नफिल रोजों का एहतमाम कर लें? क्या ये हमारे लिए मुश्किल है कि जेब से चंद रुपयों के सिक्के निकालकर किसी गरीब के हाथ पे, जरूरतमंद के हाथ पे रखें? क्या ये हमारे लिए मुश्किल है कि हम और आप लोगों के साथ मुआमला करते हुए हिसाबों की किताब करने के बजाय जिम्मेदारी से आगे बढ़कर हमेशा ज्यादा देने, ज्यादा अदा करने की कोशिश करें? भाइयों, सिर्फ इरादे की जरूरत है, सिर्फ गफलत का पर्दा हटाने की जरूरत है, अपने आप को समझाने की जरूरत है कि हम जिस मकसद के लिए इस दुनिया में आए हैं उस मकसद की तकमील के लिए ये छोटी छोटी कुर्बानियां जरूरी हैं, ये छोटी छोटी मेहनतें जरूरी हैं, ये छोटी छोटी बातें, इनको संभालना जरूरी है। हम अगर करने पर आए बहुत छोटी हैं, बहुत मामूली हैं, लेकिन कर ले जाएं अल्लाह ताला के पास बड़ी ही गैर मामूली हैं, बड़ी अहम हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला मुझे और आप सभी हजरात को और तमाम ख्वातीन जो भी इस बात को सुनेंगी, अल्लाह तबारक व ताला हम सबको कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने वाला मुसलमान बनाए, अल्लाह ताला फराइज का पाबंद बनाए, सुन्नतों का एहतमाम करने वाला बनाए, कसरत से नवाफिल पढ़ने वाला, नवाफिल अदा करने वाला बनाए, अल्लाह ताला बंदगी में साबित कदम रखे, उससे नजदीकी दिन ब दिन बढ़ाने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।